डंकी, इतने लंबे लंबे डायलॉग क्या तुमने यहाँ आकर कैद होने के लिए मारे थे? मैंने तो जादुई पत्ता खाया था, ना जाने कैसे मैं गायब नहीं हो पाया। जरूर तुमने वो जादुई पत्ता उस जेब्रा से लिया होगा, है ना? तुमको कैसे पता? जेब्रा और 2 खरगोश मिलकर ऐसे ही सबको गधा बना रहे हैं, और तुम तो पहले से ही गधे हो, अब और ज्यादा बन गए। ये सुनकर डंकी ने सर नीचे किया और सभी जानवर खिलखिलाकर हंस पड़े।